मतलब आज मैं आपके लाया हूँ एक नई वीडियो, स्पिन टॉप्स एंड जॉयस्टिक कैसे लाया इन हिंदी। आज मैं आपको बताऊँगा। प्लीज़ ये 100% वर्किंग करती है। देखिए, हम सबसे पहले बड़ा सिंपल है, नो ऐप का यूज़ कुछ नहीं होगा। स्पिन टॉप्स पर जाएंगे, टेक्स्ट टू कंटिन्यू, ऑप्शन पे जाएंगे, कंट्रोल्स, टिल्ट कंट्रोल स्टाइल्स पे आएंगे हम। ऑन स्क्रीन जॉयस्टिक पे रहेंगे हम। लास्ट में हम नीचे करेंगे क्रॉस का, जाएंगे फिर हम हेलो दोस्तों, बीच में ऐड आ गई, सॉरी। देखो, फिर हम जाएंगे मैच पे। हमने स्टेडियम सेलेक्ट किया, ऑन स्क्रीन जॉयस्टिक। थैंक यू।